दोस्तों ये है मेरे पास बोट स्टोन 310 जो कि बोट का वन ऑफ द बेस्ट बजट वायरलेस स्पीकर है। अभी मैं आपको इसका साउंड एक्सपीरियंस सुना देता हूँ। समझी ना भोली मैनू सब पता है किथे किथे हो जांदे हो गैप आए मेरे पीछे जिन्ने बन रोमी हो मुड़ के ना मिले चंडीगढ़ मैप ते समझी ना भोली हम दिल जले लग के गले रुलाते हैं मुझे रुलाते क्यों मुझे Oh we need to talk nothing laka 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 ले लिया कुड़ी ने दिल साडा हाले थोड़ा साफ जा नहीं लगदा इरादा उत बाड़ी लंबी नहीं रखी है मुट्टे यार ने है देखदा परांदा नहीं हो देखदा पराडा स्टॉप फिक्र तो लगदी लटीनो எல்லாரும் சொல்ல இவனை தொடுவானா எதுவும் சனத்திலக்க காலம் எடுத்து வச்சால் சொர்க்கம் போலும்